तो एवरीवन लुक हियर, इधर देखो कैमरे की साइड, 3 टाइम बोलो गंगे मियाँ की, गंगे मियाँ की, गंगे मियाँ की। आप लोगों का अगला रैपिड का कॉल, रैपिड नेम इज रोलर कोस्टर। एवरीवन कीप क्वाइट, आगे मूव फॉरवर्ड, कीप राइड, कम ऑन कम ऑन कम ऑन कम ऑन, कम ऑन कम ऑन, कीप राइड कीप राइड। डाउन नहीं भाई लोगों, कीप गोइंग फॉरवर्ड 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 फॉरवर्ड, कम ऑन। फॉरवर्ड गाइस, कम ऑन कीप राइड। चला भाई चला, डर मत है, चला। Forward guys, front seat, keep right, come on, faster. Come on. आगे stop. तो इधर देख के चिल करना है वो। तो forward guys, forward guys. Okay, get down. Relax everyone, relax. Now पैडल दो। उधर जाओ सब लोग, उस साइड जाओ। इस बोट को पकड़ो सब लोग, बोट पकड़ो। रिलैक्स। चलो वो बोट पकड़ो सब लोग, बोट पकड़ो, उधर ध्यान दो। कम ऑन एवरीवन, जस्ट पैनिक नहीं होना है। रिलैक्स एवरीवन, रिलैक्स, डोंट पैनिक। वो वाला बोट पकड़ भाई, वो वाला बोट पकड़ ले। क्या पकड़ लिया मेरे हाथ से? वो पकड़ ले तू, डर मत, पैनिक मत कर। हाँ वो रस्सी पकड़ो। हेलो बॉस, यू लॉन्ग, होल्ड दिस बोट। हाँ डालो उसके अंदर, डालो, डरो मत। छोड़ दो। आगे जाइए आप लोग। साइड हो जाओ, डरो मत भाई। हेल्प कर इन्हें, खींच थोड़ा, पैडल साइड करके खींच। केडी अरे सर इसमें मत आ यार, मैं कर लेता हूँ। मारेगा तू। आप इधर आ रहे हो, थोड़ा साइड हो जाओ मैम प्लीज, आगे हो जाओ भाई। चलाओ, फॉरवर्ड करो, स्टॉप, बैक पैडल, बैक गाइस, चला भाई, बैक करो। थोड़ा सा साइड हो भाई, थोड़ा सा पैडल अंदर रख दे।